जब थाली में खाना खत्म हो जाता है ना, तो वो थाली गंदी लगने लगती है, उसको कोई भी प्यार से नहीं देखता। ठीक वैसे ही जब आपकी ज़रूरत लोगों को ख़त्म हो जाती है तो आप उन्हें बेकार लगने लगते हो, आपकी कोई भी कीमत नहीं होती। बट पता है, थाली गंदी नहीं होती, वो तो किसी का पेट भर चुकी होती है। ठीक वैसे ही आप भी बेकार नहीं हो, आपने तो लोगों की ज़रूरत में उनका भरपूर साथ दे दिया है। आज उनको आपकी ज़रूरत नहीं है तो उन्होंने आपको छोड़ दिया। तो इसका मतलब आप ये मत समझो कि आप बेकार हो। आपकी कीमत लोग तय नहीं करेंगे, आपकी कीमत आपके किरदार से तय होती है।